एक उकाब पक्षी होता है, जब वो चल रहा होता है तो काला कौवा उसके ऊपर आकर बैठ जाता है, उसके ऊपर आकर ठूंगे मारता है। लेकिन उकाब पक्षी उससे ऊपर पलट के उसे यूं लड़ता नहीं है, गिराता नहीं है। उकाब पक्षी क्या करता है, अपनी स्पीड बदल लेता है, अपनी स्पीड पकड़ लेता है, अपनी रफ्तार पकड़ लेता है और वो कौवा पक्षी पीछे रह जाता है। मैं कह रहा हूं अगर बुराई करने वाला आपको कोई पीछे लगा हुआ है, आप प्रार्थना में रफ्तार तेज कर दो आज। अगर कोई आपकी नामधराई करने वाला लगा हुआ है, अपनी रफ्तार तेज कर दो, प्रार्थना में रफ्तार तेज कर दो, अपना ध्यान बाइबल में कर दो, अपना ध्यान चर्च में आने में कर दो। मैं कह रहा हूं जो कोई आपको निराश कर रहा है, जो कोई विचार आपको निराश कर रहा है, जो आपको निराशा दे रहा है, उस विचार से कह रहा पीछे हटकर रफ्तार तेज कर दो, क्योंकि तुम वो रफ्तार हो, तुम्हारी रफ्तार का मुकाबला नहीं